हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Plus एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें रिबूट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। ठीक है, अगला काम ये करना है, फोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है, और अगर आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो आपको ब्लूटूथ को भी बंद रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को आपको बंद रखना है। ठीक है ना, ये तीन सेटिंग मैंने आपको जो बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपको मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको फोन का इंटरनेट आपको पहले चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर आपको ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या, मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत, प्रेशर या दबाव नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स है वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज करने की जरूरत नहीं है रीसेट। ठीक है ना, तो मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है, रीसेट आप लिखेंगे तो नीचे आपको फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन शो हो जाएगा थोड़ी देर में यहाँ पे। ठीक है, ये फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे आपको टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है। इससे आपके मोबाइल फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।